अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Air conditioned cooling system in room. आज मैं आपको बताता हूँ, थोड़ी सी मालूमात देता हूँ एयर कंडीशन यानी एसी के बारे में, जो आपके घर में लगा हुआ है कूलिंग करने के लिए, ठंडक पैदा करने। कुछ लोग समझते हैं कि इसमें अंदर होता है स्पीड होती है, जो हम बढ़ाएंगे तो कूलिंग ज़्यादा देगा। ऐसा बिल्कुल इसमें नहीं है। इसमें तकरीबन जो होता है 16 से लेकर 30 सेंटीग्रेड टेम्परेचर होता है। ये टेम्परेचर होता है। अगर आप इसका 16 टेम्परेचर रखते हैं और आपका कमरा बड़ा है तो आपका एसी ये 16 टेम्परेचर जो है कम नहीं ला सकता, क्योंकि आपके दरवाजे खुलते होंगे, आना जाना होगा, इस वजह से और हो सकता है कहीं से भी हवा बाहर जा रही हो, जिस वजह से एयर कंडीशन जो कमरे का टेम्परेचर है 16 वो नहीं ला सकता। जिस वजह से अगर आपका हलाल के पैसे हलाल का मीटर लगा हुआ है तो उसमें से आपके हलाल के पैसे बढ़ते जाएंगे ज़्यादा जाएगा। ये नुकसान है। दूसरा नुकसान ये है कि मुसलसल चलने की वजह से जैसे जो है 16 नंबर टेम्परेचर 16 जो है टेम्परेचर पूरा नहीं कर सकता, कमरे को 16 जो टेम्परेचर है कमरे का नहीं बना सकता, इसलिए मुसलसल चलता रहे। तो जिस वजह से ज़्यादा चलने की वजह से एयर कंडीशन को भी नुकसान हो सकता है, आपका कंप्रेसर खराब हो सकता है। तो ये आपने ये दो नुकसान। तो अगर आप पुरसुकून ठंडक चाहते हैं, मनपसंद से नॉर्मल होता है, ज़्यादा नहीं चाहिए, पूरी सारी ठंडक हो बाहर से, तो बाहर जैसे 35-40 तक टेम्परेचर होगा, तो अगर आप 25 से 27 तक टेम्परेचर रखेंगे तो भी आप गिरेंगे पुरसुकून ठंडक होगी। तो अगर आप ये 25 से 27 टेम्परेचर रख रहे हैं तो आपका एसी जो है कमरे का ये टेम्परेचर ला सकता है, और जब ये टेम्परेचर आएगा, अगर आप 25 रख रहे हैं 27 रख रहे हैं तो जल्दी जाएगा, 25 रख रहे हैं तो देर जाएगा। तो ये टेम्परेचर आपका एसी कमरे का बना सकता है, जिस वजह से जैसे ही आपने अगर 25 पे सेट किया है, 25 का टेम्परेचर हो गया तो एसी को मिलेगा रेट, यानी वो लेगा 7 आज मेरी तो सब जो है रुक जाने की वजह से आपका जो हलाल का पैसा है वो भी रुक जाएगा, वो भी चलना बढ़ना रुक जाएगा। आपकी बिल की बचत होगी और आपके एयर कंडीशन के जो मुसलसल चलने की वजह से खराब होने के अवसानात होते हैं वो भी कम हो जाएंगे। तो इसमें स्पीड नहीं होती, ये टेम्परेचर होता है। और आप जो है ज़्यादा टेम्परेचर करना चाहें तो पूरा सारा बाहर से जो टेम्परेचर है उससे थोड़ा यानी 25 से 27 ये एक VIP टेम्परेचर है, ठीक है। ये आपको गर्मी नहीं लगेगी बल्कि ठंडा लगेगी, और आपकी बचत जो होगी आपके एयर कंडीशन की बचत होगी, आपकी बिजली की बचत होगी, हलाल के पैसे की बचत होगी, ठीक है। उल्टा आपने लगाया हुआ है चोरी के, तो इंशाल्लाह आपके जो है खराब होंगे, खराब का, चोरी का, बुराई का, इसका नतीजा बुरा होता है।